एक सुबह छोटू कुत्ता मजे से उछलता कूदता बाजार पहुंच गया। जैसे ही अंदर गया, सबको अपनी पूंछ हिलाकर भौं भौं नमस्ते करने लगा। सब लोग हंसकर बोले, अरे ये तो बड़ा प्यारा कुत्ता है। छोटू ने पहले सब्जी वाले चाचा को पहचाना, फिर फल वाली आंटी को। अचानक उसे समोसे की खुशबू आई। वो सीधा समोसे वाले की दुकान पर बैठ गया। समोसे वाले ने मुस्कुराकर एक गर्म समोसा दे दिया। छोटू ने चख से खा लिया। समोसा खाकर पेट भर गया और छोटू खुश होकर बोला, बाजार तो मस्त जगह है भाई।